إن الحمد لله نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واتبع هديه إلى يوم الدين أما بعد فقد روى الإمام مسلم رحمه الله تبارك وتعالى في صحيحه من حديث ثوبان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوى لي منها وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة بعامة وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم وقال ربي يا محمد إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة بعامة ولا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم ولو اجتمع عليهم من بأقطارها حتى يهلك بعضهم بعضا ويسبي بعضهم بعضا الى آخر الحدیث. یہ امت امت محمدیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کے مطابق پوری امت نہیں امت کا ایک بڑا طبقہ یہود و نصارہ کے طریقوں کی پیروی کرتے ہوئے بتوں کی پوجا کرے گی, صالحین کی قبروں کی پرستش کرے گی, اس بات کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی فرمائی. اور مقصد اپنی امت کو یہود و نصارہ کی پیروی کرنے سے جملہ شرکیہ کاموں سے اجتناب کی تلقین کرنا اور ایسا کرنے والوں کی مذمت بیان کرنی. گویا بیک وقت یہ حدیث خبر بھی ہے, خبر دے رہے کہ امت ایسا کرے گی, اور بیک وقت امت کو یہود و نصارہ کی پیروی سے روکنا بھی مقصود ہے, اور ایسا کرنے والوں کی یہود و نصارہ کی پیروی کرنے والوں کی مذمت بھی مقصود ہے. اس باب کے تعلق سے جو کتاب التوحید کا 22 باب ہے, صاحب کتاب رحمۃ اللہ علیہ نے کسی قدر طویل حدیث جو ثوبان رسول اللہ کے آزاد کردہ غلام سے مروی ہے یہاں ذکر کی. حدیث چونکہ لمبی ہے ایک ایک جملے کو پڑھتے ہیں اور اس کی تشریح آپ کے سامنے کرتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا ان اللہ زوا لی الارض فرأیت مشارقہ و مغاربہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری ضرور زمین کو سکیڑ کے جمع کر کے میرے سامنے پیش کر دیا, سارے حواجز ساری رکاوٹیں دور کر دی. اب دنیا کا پشمی کنارہ میں نے دیکھا اور دنیا کا پوربی کنارہ دیکھا, یا ساری دنیا کو سمیٹ کر اللہ رب العالمین نے میرے سامنے کھڑا کر دیا. آج کے زمانے میں, آج کی ٹیکنالوجی میں یہ بات سمجھنی مشکل نہیں. انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, ساری دنیا کو آپ اگر چاہیں تو ایک نظر میں دیکھ سکتے ہیں. آخری کنارہ پوربی اور آخری کنارہ پشمی آپ کے سامنے ہو. اللہ رب العالمین نے پوری روئے زمین کو مشارق الارض و مغاربہ, دنیا مشرق و مغرب میں زیادہ پھیلی ہے شمال و جنوب کے مقابلے میں, تو میں نے مشرق سے مغرب تک کو دیکھا. اللہ نے زمین کو ہمارے لیے جمع کر دیا, سکیڑ دیا, سامنے کر دیا. جیسے اللہ رب العالمین نے لیلۃ المعراج سے واپسی کے بعد مشرکین کے مطالبے پر عاجز کرنے کے لیے سوال کیا تھا کہ اچھا آپ بیت المقدس گئے تھے, رات تو رات گئے اور چلے بھی آئے, اور اس پر بھی آسمانی سفر. ہم مکے سے بیت المقدس جاتے ہیں تو تقریباً ایک مہینہ جانے آنے میں لگ جاتا ہے, ایک مہینہ جانے میں ایک مہینہ آنے میں تقریباً. آپ رات کے ایک مختصر حصے میں گئے اور چلے آئے, تو اچھا بتائیے تو بیت المقدس میں کتنے دروازے ہیں, کتنی شہتیریں ہیں, کتنی کھڑکیاں ہیں. کوئی بھی آدمی کہیں جائے گا, میں آپ سے اس حال میں اس درسگاہ میں 9 سے ملاقات کر رہا ہوں, لیکن اگر کوئی مجھ سے پوچھے کتنے ڈورس ہیں, کتنی کھڑکیاں ہیں, کتنی کرسیاں رکھتی ہیں, میں نے ان کو گرا نہیں ہے, اس لیے میں کہوں گا کہ میں نہیں بتا سکتا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس حال میں نہیں ہوں,
लेकिन आजीज करने के लिए सवाल किया अल्लाह ताला ने, फजल्ला ली अल्लाह ताला बैतुल मक़दिस, रिजान फरमाया कि अल्लाह ने बैतुल मुक़द्दस को मेरे सामने ला खड़ा किया या हवाजिज हटा दिए, मैं बैतुल मुक़द्दस देख रहा हूँ, ये सवाल कर रहे हैं, मैं गिर गिर करके जवाब दे रहा हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी हिदायत चूँकि उस वक्त मुकद्दर नहीं थी, अपने जैसा मुँह लेकर मुँह लटकाए हुए वापस गए, हालांकि सही से जवाब दे दिया था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी रूए ज़मीन आपके लिए सुकेड़ी और मशीको मगरिब से तक आपने देखा, और आपने फरमाया अजीम बशारत है इस्लाम के फ़रोग की, इस्लाम की नशर व इशाअत की, और मुसलमानों की कसरत तादाद के ताल्लुक से आपने बशारत दी कि वह इन उम्मती सैब लोगो मुल्कोहा माजावाली मिनहा, मेरी उम्मत की हुकूमत वहाँ तक पहुँचेगी जहाँ तक कि ज़मीन मेरे लिए सुकड़ी गई, स्पेन और अंदलुस तक मुसलमानों की हुकूमत गई, और माँ बड़ा उन्हर समरकंद बुखारा होते हुए हिंदुस्तान, सिंध पंजाब होते हुए हिंदुस्तान, और माशाल्लाह जावा और जाकर्ता तक मुसलमान पहुँचे, मेरी उम्मत की हुकूमत वहाँ तक पहुँचेगी जहाँ तक अल्लाह ने मेरे लिए ज़मीन सुकड़ी। दिया इस्लाम ख़त्म होने वाला नहीं, और आप सलाम ने फरमाया वो अतीतुल कंज़ैन, मुझे दो खजाने दिए गए, अल अहमर वल अबियज, सुर्ख रंग के और सफ़ेद खजाने, यानी कैसर व किसरा के ममालिक फतह हो जाएंगे, और जैसा कि सही में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, लतुन फ़क़न्न कुनूज़हुमा फ़ी सबीलिल्लाह, इन दोनों मुल्क के खजानों की दौलतें अल्लाह के रास्ते में खर्च की जाएंगी। ईरान की हुकूमत फारिस की हुकूमत के ख़जानों में ज़्यादातर चांदी के सिक्के थे, और रूमियों के ख़जाने में ज़्यादा सोने थे, असफर से मुराद सोना और अबिया से मुराद चांदी। फरमा रहे कि मुझे दोनों ख़जाने दिए गए हैं, यानी दोनों ममालिक बड़ी सल्तनतें उस वक्त की जो बड़ी सल्तनतें थी वो फतह हो गई, और अल्हम्दुलिल्लाह ये बशारत भी पूरी हुई, और खलीफा दोम खलीफा राशिद उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हों के अहद खिलाफत में कैसर व किसरा के ममालिक फतह हो गए। 10.5 साल हुकूमत में दुनिया अदल व इंसाफ से भर गई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व इन्नी सअलतु रब्बी लिउम्मती अल्ला युहलिकहा बिसनतिन बिआम्मा, रहमत और शफ़क़त देखिए अपनी उम्मत पर कैसी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मुलाहिज़ा कीजिए, मैंने अपने रब से सवाल किया अपनी उम्मत के लिए कि अल्लाह मेरी उम्मत को उमूमी कहत से हलाक मत कर, ऐसा कहत मेरी उम्मत पर नाजिल न कर न उतार जिससे मेरी उम्मत हलाक हो जाए, उमूमी कहत जिससे उम्मत हलाक हो जाए। हो सकता है मुल्क के किसी हिस्से में कहत है, दूसरे हिस्से में माशाल्लाह खुशहाली है, एक मुल्क में कहत है दूसरे मुल्क में खुशहाली, ऐसा ना हो कि कहत की मार मेरी उम्मत पूरी उम्मत झेले और वो हलाक हो। और इसके साथ साथ आपने ये दुआ भी फरमाई कि अल्लाह कुफ्फार को मुशरिकीन को आदाए इस्लाम को मुसलमानों पर मुसल्लत न कर कि वो इनको हलाक कर दे, इनकी ज़मीनों पर काबिज़ हो जाए, इनको अपना ग़ुलाम बना ले। मकसद ये था कि इनकी अक्सरियत, तमाम नहीं तमाम या अक्सरियत पर नहीं, हो सकता है कोई मुल्क फतह हो जाएगा, किसी मुल्क पर कुफ्फार गालिब आ जाएंगे, किसी मुल्क के मुसलमानों को खराज देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा काफिर हुकूमत को, लेकिन मकसूद ये है कि मेरी उम्मत या पूरी उम्मत या उम्मत की अक्सरियत पर दुश्मनों को कुफ्फार को आदाए इस्लाम को मुसल्लत न कर जो इनको और इनकी ज़मीनों को हथिया लें। अल्लाह तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को अल्लाह ने कबूल फरमाया, थोड़ा कंडीशन लगा के कहा है मोहम्मद मैं जो वादा करता हूँ, मैं जो फैसला करता हूँ उस फैसले को कोई टाल नहीं सकता, चाहे कज़ाए मुबरम हो या कज़ाए मुअल्लक हो, मैं जो भी फैसला करता हूँ जिस सबब के साथ जोड़ता हूँ उसी के मुताबिक फैसला होता है, फैसले को कोई मेरे टाल नहीं सकता, और किसकी मजाल है कि अल्लाह के फैसलों को टाले। मैंने आपसे वादा किया, मैंने आपकी दुआ कबूल की, मैंने आपको आपका मकसूद दिया जो आपने अपनी उम्मत के मुतालिक सवाल किया था, उस दुआ को मैंने कबूल किया कि मैं इनको उमूमी कहत से हलाक नहीं करूँगा, और न ही इनके ऊपर आदाए इस्लाम को कुफ्फार को ऐसा मुसल्लत करूँगा जो इनको और इनके मुल्कों को अपने कब्ज़े में ले लें। फ़ैस तभी हो बैज़ता हूँ, बैज़ा कहते हैं हौज़तुल अर्ज़, पूरी ज़मीन को इनके कब्ज़ा कर लेना, छीन लेना इनके हाथ से, ऐसा नहीं होगा। वलव इज्तमा अलैहिम मन बिअख्तार रहा, चाहे इनके ख़िलाफ़ पूरी दुनिया के मुशरिकीन आदाए इस्लाम इकट्ठे हो जाए, और कीजिए पूरी दुनिया के आदाए इस्लाम अगर इनके खिलाफ इकट्ठे हो जाए तो भी पूरी उम्मत को या उम्मत की अक्सरियत को
अपना गुलाम नहीं बना सकते, उन पर हुक्मरानी नहीं कर सकते, मगर एक शर्त में। यानी अगर वो शर्त पूरी नहीं हुई या वो डिफॉल्ट पाया गया, वो नक्स उम्मत के अंदर पाया गया, तो पूरी उम्मत या उम्मत की भारी अक्सरियत दुश्मनों के जबरो इस्तेमदाद के अंदर आ सकती है। वो ये कि इनमें का बाज़ को अगर हिला करने लगे, खुद मुसलमान एक दूसरे पर चढ़ दौड़े, खुद इनके दरमियान खाना जंगी हो जाए और बाज़ को ग़ुलाम बना ले, कैदी बना ले, एक मुस्लिम कंट्री दूसरी कंट्री पर हमलावर हो, तब ऐसी सूरत में आदाए इस्लाम इनके दुश्मनान मुदाखलत करेंगे और आपस की खाना जंगी का फ़ायदा उठाते हुए इनके तमाम ममालिक को या इनके बेशतर ममालिक को हथिया लेंगे। हाँ, अगर ये आपस में नहीं उलझे, नहीं लड़े, तो सारी दुनिया की कुफ्र की ताकतें अगर इकट्ठी हो जाएं, तो भी तमाम मुसलमानों के ममालिक पर काबिज नहीं हो सकते। ठीक है, जुज़वी तौर पर कहीं किसी मुल्क को, किसी हिस्से को, किसी इलाके को हथिया लें, लेकिन पूरी मिल्लत, मिल्लत इस्लामिया या उनकी अक्सरियत पर काबिज नहीं हो सकेंगे। लेकिन हाँ, तब हो जाएंगे या होने का इम्कान बहुत कवी हो जाएगा जब मुसलमान एक दूसरे को खुद हिला करने लगें, एक कंट्री मुस्लिम कंट्री दूसरे कंट्री से जंग छेड़ दे और एक दूसरे को ग़ुलाम बनाने लगे, तो उस वक्त इनके हाथ से ममालिक इनके कुल के कुल जा सकते हैं या अक्सर ममालिक इनके हाथ से जा सकते हैं। इंशाल्लाह एक ब्रेक के बाद गुफ्तगु जारी रहेगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़े हसास मकाम पर आकर हम रुके थे वक्फे से कबल, हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस पढ़ रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ उमूमी हिलाकत के सिलसिले में और आदाए इस्लाम को उमूमी तौर पर पूरी उम्मत पर या उम्मत की अक्सरियत पर गलबा न देने की दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ने कबूल फरमाई, लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, एक कंडीशन लगाई, हत्ता जकुन अयुहलिकु बाज़ुहुम बाज़ा व यस्बी बाज़ुहुम बाज़ा। अगर इनमें का बाज़ को हिला करे, एक मुस्लिम मुल्क दूसरे मुस्लिम मुल्क से बरसरे पैकार हो, कताल करे और उनके लोगों को कैदी बनाकर लाए, अपनी जेलों में ठूसे, ग़ुलाम बनाए, तब ऐसी सूरत में आदाए इस्लाम इनके दुश्मनान मुदाखलत करेंगे और आपस की खाना जंगी का फ़ायदा उठाते हुए इनके तमाम ममालिक को या इनके बेशतर ममालिक को हथिया लेंगे। हाँ, अगर ये आपस में नहीं उलझे, नहीं लड़े, तो सारी दुनिया की कुफ्र की ताकतें अगर इकट्ठी हो जाएं, तो भी तमाम मुसलमानों के ममालिक पर काबिज नहीं हो सकते। ठीक है, जुज़वी तौर पर कहीं किसी मुल्क को, किसी हिस्से को, किसी इलाके को हथिया लें, लेकिन पूरी मिल्लत, मिल्लत इस्लामिया या उनकी अक्सरियत पर काबिज नहीं हो सकेंगे। लेकिन हाँ, तब हो जाएंगे या होने का इम्कान बहुत कवी हो जाएगा जब मुसलमान एक दूसरे को खुद हिला करने लगें, एक कंट्री मुस्लिम कंट्री दूसरे कंट्री से जंग छेड़ दे और एक दूसरे को ग़ुलाम बनाने लगे, तो उस वक्त इनके हाथ से ममालिक इनके कुल के कुल जा सकते हैं या अक्सर ममालिक इनके हाथ से जा सकते हैं। कैसी सूरत हाल की आपने अक्कासी की थी और किस तरह की सूरत हाल से इस वक्त मौजूदा दौर में उम्मत गुजर रही है, आप देख रहे हैं मुस्लिम ममालिक एक दूसरे से कैसे बरसरे पैकार हैं और कौन सी क़ुव्वत इनको लड़ा रही है और छोटी छोटी बातों के ऊपर किस तरीके से लड़ रहे हैं, मुत्तहिद होने का नाम नहीं ले रहे। तो मुल्क छिनेगा, जाएगा बेबस और लाचार बन के मुसलमान खड़े रहेंगे, तमाशे दुनिया के देखेंगे। और अगर फिर मुत्तहिद हो जाएं, कुरान और सुन्नत की प्लेटफार्म पर मुत्तहिद हो जाएं, दीन की तरफ पलटें, अल्लाह से अपने गुनाहों के लिए तौबा करें, तो इंशाल्लाह फिर इनके ममालिक इनको वापस भी मिल सकते हैं और दुश्मनों की दाल नहीं गलने वाली। काश उम्मत मुस्लिमा इस हदीस की रोशनी में अपने हालात का जायज़ा लेती और आपस की खाना जंगियों से दूर भागती और मिल्लत को मुत्तहिद रखती और अपने मुल्क के बाशिंदों को, शहरियों को बेदरेग तहतेग न करवाती। अल्लाह ताला ममालिक इस्लामिया के ज़िम्मेदारों को, हुक्मरानों को अच्छी तौफीक अता फरमाए कि वो किताब और सुन्नत पर मुत्तहिद हो, अल्लाह की शरीयत को नाफिज करें, अल्लाह की तौहीद का झंडा बुलंद करें, शिर्क व बिदअत से तौबा करें और मिल्लत के मफाद के लिए किताब और सुन्नत पर मुत्तफिक हों, क्योंकि इस प्लेटफार्म के सिवा, किताब और सुन्नत के प्लेटफार्म के सिवा कोई और दूसरा मरकज़ इत्तेहाद या मोहब्बत का कोई दूसरा प्लेटफार्म नहीं हो सकता। अल्लाहुम्मा अल्लिफ बैन कुलूबिल मुस्लिमीन व असलिह ज़ात बैनहिम व हदीहिम सुबल सलाम। अल्लाह मुसलमानों के दिलों को जोड़े और उनको सिरात मुस्तकीम पर गामज़न फरमाए, आमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस हदीस के बाद मुस्लिम की हदीस यहाँ ख़त्म होती है। इमाम बरकानी ने
इस हदीस को अपनी सुनन में या सही में नकल किया है। ये इमाम बरकानी अल्लामा ख्वारिज़्मी के नाम से मशहूर हैं, इनकी मुसनद है जिसको उलमा ने सही कहा है, सही हदीसों को बुखारी मुस्लिम की हदीसों को जमा किया है और भी कुछ सही हदीसें जमा की हैं, इसलिए उलमा ने जामे कहा है, सही कहा है, मुसनद कहा है। यह अल्लामा ख्वारिज़्मी अहमद बिन मोहम्मद बिन अहमद बिन गालिब अल-ख्वारिज़्मी अश-शाफ़ी गालिबन 425 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ है। बड़े पाए के मुहद्दिस, बड़े पाए के फ़कीह थे इमाम बरकानी। अल्लामा ख्वारिज़्मी ने अपनी मुसनद में हदीस नकल की है, वही हदीस जो सौबान रज़ी अल्लाह अन्हु की हमने पढ़ी। इस हदीस के ऊपर कुछ कलिमात का इजाफा भी किया है उन्होंने, दूसरी सनद से उनको कुछ और अल्फाज मिले हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, उनमें से ख्वारिज़्मी ने नकल किया है अल्लामा बरकानी ने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया, व इन्नमा अखाफ़ु अलैकुम अलाइमतल मुज़िल्लीन। इस जुमले पर गौर की, मुझे मेरी उम्मत पर गुमराह इमामों का डर है, गुमराह कुन गुमराह करने वाले अइम्मा का खौफ है। अइम्मा जब गुमराह हो जाए, हुक्मरान गुमराह हो जाए, हुक्मरान तबका गुमराह हो जाए, दुनियादार और अय्याश हो जाए, मौलवियों का तबका, उलमा का तबका दुनियादार हो जाए, बेअमल बददीन हो जाए और इनके जुहाद उबाद इल्म से खाली हों, बिदात जलालत और जहालत में उनके शब रोज़ गुजरते हों, तो आप समझ सकते हैं कि उम्मत का क्या हाल होगा। उम्मत या आम आदमी या मास पैरवी करता है किसकी, हुक्मरान तबके की, उलमा की बात मानता है, अपने आबिदों और जाहिदों को फॉलो करता है आम तरीके से। गौर फरमाइए कि आप फरमा रहे हैं कि मुझे अइम्मा मुज़िल्लीन का ख़तरा है, गुमराह इमामों का ख़तरा है, इसलिए ज़रूरी है कि अइम्मा हुदा की पैरवी की जाए और अइम्मा हुदा को तलाशा जाए। कौन हिदायत पर है और कौन जलालत पर, इसका क्राइटेरिया कहाँ होगा, कुरान और सुन्नत, कुरान और सुन्नत ही क्राइटेरिया है, इसकी तलाश ज़रूरी है, हिदायत पर कौन है और जलालत पर कौन। तो जहाँ उलमा के अंदर बहुत सा बिगाड़ आ गया है, तमाम लोगों के लिए बात नहीं की जा रही है, उलमा की अक्सरियत दुनियादार हो गई है और बहुत से इबादत और जुहद रियाजत करने वाले आपको मिलेंगे जिनकी ज़िंदगी में जुहद इबादत शरीयत से हट के, बहुत से लोग आपको मिल जाएंगे जो नंगे घूम रहे हैं, जिनके जिस्म में गलाजत लगी हुई है, नमाज जिक्र से क्या लेना देना, लेकिन वो कहे जाते हैं मजजूब है, जज्ब कर गए हैं, अल्लाह में जज्ब कर गए। अरे पागल है, दीवाने हैं, वो कहते हैं शरीयत की पाबंदी हमारे लिए नहीं, खिज़्र अलैहिस्सलाम कहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पाबंद थे, अरे हज़रत खिज़्र अपने वक्त के खुद नबी थे एक इलाके के, लेकिन कहते हैं कि खिज़्र तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत से बाहर थे, हमारे लिए शरीयत ज़रूरी नहीं, शरीयत आम लोगों के लिए, हम तो पहुँचे हुए लोग हैं। इसी तरीके से कहते हैं कि जुहद रियाजत करके आदमी वासिल बिल्ला हो जाता है तो अब शरई इबादतों का वो मुकल्लफ नहीं रह जाता और औलिया किराम नफ़ा और नुकसान के मालिक है, कायनात पे तसरुफ करते वगैरह वगैरह वगैरह। दीन के नाम पर, जुहद तकवा के नाम पर ये गुमराही इस तरीके की, सोचिए अवाम का क्या हाल होगा। अल्लाह ताला फरमाता है, सुम्म जअलनाका अला शरीयतिन मिनल अम्रि फत्तबिअहा वला तत्तबि हवा अल्लज़ीना ला यअलमून। सूरह जासी आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला फरमाता है कि ए नबी, हमने आपको वाज़े शरीयत पे रखा है, फत्तबिहा उस वाज़े शरीयत की पैरवी कीजिए, कुरान और सुन्नत की पैरवी की। वला तत्तबि हवा अल्लज़ीना ला यअलमून, इन बेइल्मों बेअक्लों हवा परस्तों ख्वाहिशात नफ्स के बंदों, शैतान के बंदों की बात ना मानिए, इनकी पैरवी ना कीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह कसस आयत नंबर 50 में, फ़इन लम यस्तजीबु लका फअलम अन्नमा यत्तबिउना हवाहुम वमन अज़ल्लु मिम्मन इत्तबा हवाहु बिगैर हुदा मिन अल्लाह। ए नबी, अगर लोग आपकी बात ना माने, शरीयत को कबूल ना करें, किताब व सुन्नत को कबूल ना करें, तो समझिए कि वो अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी कर रहे हैं। अगर हुदा की पैरवी नहीं है तो हवा की पैरवी है, ख्वाहिश नफ्स की, हुदा किताब व सुन्नत की दलालत रहनुमाई, अगर इसकी पैरवी नहीं है तो हवा की पैरवी है, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी, शैतान की पैरवी। और उस शख्स से बड़ा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह की शरीयत के मुकाबले में अपने नफ्स की पैरवी करता हो। अल्लाह ताला सूरह आले इमरान आयत नंबर 31-32 में फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु ग़फूरुर रहीम। कहिए, अगर अल्लाह से तुमको मोहब्बत है तो मेरी पैरवी करो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह फरमा रहा है कि लोगों से कहिए मेरी पैरवी करो। तो जो अल्लाह की किताब की पैरवी करने वाले हैं, अल्लाह के नबी की सुन्नत की पैरवी करने वाले, दीन और शरीयत को फॉलो करने वाले हैं, वो लोग हिदायत पर हैं, ऐसे उलमा हिदायत पर हैं, ऐसे हुक्मरान हिदायत पर हैं। अब जो कुरान और सुन्नत की रोशनी में अल्लाह सुब्हानहु व तआला की बंदगी करते हैं,
जुहद वड़ा है जिनकी ज़िंदगी में, ज़िक्र अज़कार खालिस किताब व सुन्नत से साबित अज़कार करते हैं, बिदआत से जो गुरेज करते हैं, इज्तनाब करते हैं, ये हमारे अच्छे आबिद ज़ाहिद हैं। वरना बहुत से आपको मिलेंगे जो लाइलमी में जुहद तकवा कर रहे हैं और बिदआत इनकी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा है। बहुत से उलमा यहूद के मुशाबे मिल जाएंगे जो इल्म रखते हुए अमल नहीं करते, दुनियादार हैं, दीन फरोश हैं, और बहुत से हुक्मरान मुस्लिम ममालिक के अंदर आपको ऐसे मिलेंगे जो दीन बेजार हैं। तो जब तक ये कैफियत रहेगी उम्मत का हाल सुधरने वाला नहीं है। आपने फरमाया मुझे मेरी उम्मत पर गुमराह इमामों का डर है। इमामों से मुराद ये उलमा, इमामों से मुराद ये जुहाद, इमामों से मुराद हुक्मरान वक्त। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वईदा वक़ अलैहि सैफ लम युरफा इला यौमिल क़ियामा, उम्मत के दरमियान अगर तलवार छिड़ गई, तलवार निकल गई, उम्मत के दरमियान तलवारी बाजी होने लगी, शुरुआत अगर हो गई, तो क़यामत तक वो तलवार नहीं उठेगी। और ये जंग शुरू हुई थी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के कत्ल से। कुछ बलवाइयों ने, कुछ शोरीदा ज़हन लोगों ने, इस्लाम के बागियों ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को कसमपरसी के आलम में मज़लूमियत की हालत में उनके घर पर चढ़कर खलीफे राशिद को कत्ल किया। और उस कत्ल के बाद जो उम्मत के अंदर तलवार गिरी वो आज तक नहीं उठी, क़यामत तक नहीं उठेगी। ये इख्तलाफ मसलक के नाम पर, ये इख्तलाफ मोहब्बत के नाम पर जो जंग छिड़ी है, कोई खारजी बना, कोई राफजी बना, कोई सुन्नी बना, कोई गैर सुन्नी बना, और फिर उम्मत के दरमियान तबकात मसलकी बुनियादों पर गढ़ोबंदियाँ, सब ने उम्मत का शिराज़ा बिखेर दिया और उम्मत नहायत कस्मत परसी के आलम में मिल्लत का शिराज़ा पारा पारा है। तलवार जो गिरी थी, तलवार आज तक बाकी है। हमेशा आप देखते हैं फसाद, और एक फ़िरका जो फसाद पसंद फ़िरका है हमेशा अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ अपनी मिंजनीक, अपनी तोप संभाले हुआ होता है। अल्लाह सुबहानहु व तआला उम्मत की दस्तगिरी फरमाए, खाना जंगी से मिल्लत को बचाए, और हुक्मरान को जो कम से कम कुरान और सुन्नत के मानने वाले हैं, कुरान और सुन्नत को मानने का दावा रखते हैं, अल्लाह ताला उनको किताब व सुन्नत पर मुत्तहिद फरमाए, और इस्लाम को अल्लाह ताला ग़लबा नसीब फरमाए। इन्नहु ताला समीउ मजीब, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही सबीह। Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah Allahu ya Rabbi ya Allah